कि बात ये औलिया ने कही है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बंगाल बहुत अच्छा है, बंगाल बहुत अच्छा है। जान रहे हैं आप क्या होता है वहाँ पे? अल्लाह का शुक्र है, इससे समझ में आता है कि अल्लाह का फज़्ल है वहाँ पे, है ना? अल्लाह का शुक्र है। लेकिन अगर आप अल्लाह संभल गए तो इंशाअल्लाह यहाँ भी अल्लाह का फज़्ल होगा इंशाअल्लाह। कि बात ये औलिया ने कही है।